एक गांव में एक दुबला पतला किसान रहता था। उसके कपड़े फटे पुराने थे और चेहरे पर लंबी मूछें थी। खेत छोटा था, इसलिए खेती से उसका गुजारा मुश्किल से होता था। उसके पास दो खास साथी थे, एक बोलने वाला तोता और एक सुंदर मोर। किसान रोज सुबह तोते को गांव के चौराहे पर बैठा देता। तोता अपनी मीठी बोली में लोगों को हंसाता, शेर की नकल करता और कविताएं सुनाता। बच्चे और गाँव वाले मजे लेकर उसे दाना पानी और थोड़े पैसे देते। दूसरी ओर मोर खेत के पास खुले मैदान में नाचता। जब बारिश के बाद मोर पंख फैलाकर झूमता तो गांव से लोग उसे देखने आते और किसान को अनाज, सब्जी या कभी कभी कपड़े भी भेंट करते। किसान इन दोनों की कमाई से अपना घर चलाता। जो दाना बचता वही तोते और मोर को खिला देता। उसकी गरीबी के बावजूद घर में भूख कभी नहीं रहती।